विलियम हॉकिंस से व्यापार की अनुमति मांगी। तो मेरे दोस्तों विलियम जहांगीर से कह सकते हैं कैप्टन विलियम हॉकिंस ने जैसे ही व्यापार की अनुमति मांगी, इस जहांगीर ने कैप्टन विलियम हॉकिंस को व्यापार की क्या दे दी, अनुमति दे दी। कुल मिलाकर मैं कह सकता हूं कि हॉकिंस को जहांगीर ने व्यापार की क्या दे दी थी, अनुमति दे दी थी। अनुमति ही नहीं दोस्तों, साथ में 400 बीघा जमीन, कितनी बीघा जमीन, 400 बीघा, बोलो बेटा कितनी बीघा, 400 बीघा। 400 बीघा जमीन कह सकते हैं दोस्तों कहां दी गई थी, सूरत में दी गई थी। और सूरत कहां पड़ता है, गुजरात में पड़ता है। बोलो कहां पड़ता है, गुजरात में पड़ता है। अब देखो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, यानी कुल मिलाकर कंपनी खोलने हेतु व्यापार बढ़ाने के लिए कुल मिलाकर 400 बीघा जमीन मिल गई, व्यापार की अनुमति मिल गई, आनंद हो गया, कोई दिक्कत है क्या। लेकिन एक चीज का आपको विशेष ध्यान रखना, कहानी में नया मोड़ आ गया। नया मोड़ दोस्तों कैसे आया, आपको इतना तो पता है, मैंने भी आपको पिछली वीडियो में बताया था कि भारत में सर्वप्रथम कौन आए थे, पुर्तगाली। कौन आए थे, पुर्तगाली। तो मैं कह सकता हूं ये जब आया था उस समय पुर्तगाली भी भारत में थे, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरे दोस्तों पुर्तगालियों को ये पता था, उनका ये विचार था कि अगर भारत में अंग्रेजों के पैर जम गए तो अपनी पार नहीं पड़ेगी। तो मेरे दोस्तों कुछ पुर्तगाली मिलकर किसके पास आते हैं, जहांगीर के पास। कुछ पुर्तगाली मिलकर कह सकते हैं किसके पास आते हैं, जहांगीर के पास आते हैं। और जहांगीर से आकर कहते हैं कि महाराज हमने सुना है आपने अंग्रेजों को व्यापार की अनुमति दे दी, हमने सुना है आपने कह सकते हैं अंग्रेजों को यहाँ पर रहने की अनुमति दे दी है, व्यापार की अनुमति दे दी है। तो जहांगीर ने कहा बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं यार, रीर आर्या हमारे सामने वैसे गिड़गिड़ाया तो हमने उसको दे दी। बोले नहीं महाराज बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, वो बहुत खराब आदमी है, आपके देश को तबाह कर देंगे, आपके देश को बर्बाद कर देंगे, विश्वासघाती आदमी है, छलकपटी आदमी है, उनको यहाँ से तुरंत बाहर जाने का आदेश दे दीजिए। कुल मिलाकर कह सकते हैं दोस्तों, अब देखो जहांगीर कंफ्यूज हो गया। जहांगीर, आपको पता है दोस्तों अगर आपको भी कोई किसी के खिलाफ भड़काएगा तो एक बार तो आपके दिमाग में भी आएगी हो सकता है ये सही बोल रहा हूं मेरे दोस्तों। लेकिन एक चीज आपको पता है अहम रखती है कि एक तो आप कल के जानकार हो, एक आप 50 साल पहले के जानकार हो, तो पुराने व्यक्ति पर ज्यादा भरोसा किया जाता है। जहांगीर की अगर बात की जाए तो मित्रों जहांगीर से सबसे पहले जानकारी किनकी हुई थी, पुर्तगालियों की। बाद में किसकी होती है, अंग्रेजों की। पुराने जानकार कौन थे, पुर्तगाली थे। तो जहांगीर ने किसकी बात मानी, पुर्तगालियों की। यानी कुल मिलाकर मैं कह सकता हूं पुर्तगालियों के भड़काने पर जहांगीर भिड़क गया। और मेरे दोस्तों जहांगीर भिड़कने के बाद जहांगीर ने कैप्टन विलियम हॉकिंस को कह सकते हैं देश छोड़ने का आदेश दे दिया। देश छोड़ने का क्या दे दिया, आदेश दे दिया। कुल मिलाकर कह सकता हूं देश छोड़ने का क्या मिल गया, आदेश हो गया। अब देखो दोस्तों कैप्टन विलियम हॉकिंस खुशी खुशी जाएगा या उदास होकर जाएगा, बिल्कुल निराश होकर जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसकी बेइज्जती हो गई है। और इसकी बेइज्जती किसने कर दी है, जहांगीर ने। अब देखो दोस्तों ये कैप्टन विलियम हॉकिंस कह सकते हैं निराश होकर स्वदेश चला जाता है, यानी वापस कहां पहुंचता है, ब्रिटेन पहुंचता है। जैसे ये ब्रिटेन पहुंचता है तो मेरे दोस्तों वहां के आसपास के लोग भाग भाग कर किसके पास आते हैं, हॉकिंस के पास आते हैं। जैसे कह सकते हैं दोस्तों आपके परिवार में कोई बाहर कमा कर आया हो, बहुत दिनों में आया हो, तो आपको पता है अपन भागते हैं उसके पास, देखते हैं समूह भाई आयोडो है, फलानो भाई ढिकड़ो, फेले राम बाबा आयोडो है, जाकर मिलते हैं, उससे हाल पूछते हैं कि आप कैसे रहे थे क्या। यानी कुल मिलाकर बाहर से अगर कोई भी व्यक्ति आता है तो आसपास के लोग एकत्रित होते हैं और उससे सारा हाल जानने की कोशिश करते हैं। अब देखो दोस्तों जैसे हॉकिंस स्वदेश पहुंचता है मेरे दोस्तों, तो इसके आसपास के लोग कह सकते हैं हॉकिंस के पास जैसे आते हैं, हालचाल जैसे पूछते हैं, तो हॉकिंस रोने लग जाता है। जैसे कह सकते हैं रोने का कारण पूछते हैं, उदासी का कारण पूछते हैं, तब मेरे दोस्तों हॉकिंस वहां जाकर पूरी घटना बताता है कि मैं गया भी था, मेरे को व्यापार की अनुमति भी मिली थी और मेरे को 400 बीघा जमीन भी मिली थी, लेकिन अपने जो पड़ोसी कुत्ते हैं ना, अर्थात पुर्तगाली है, उन्होंने जहांगीर को भड़का दिया और जहांगीर ने मेरे को कह सकते हैं देश छोड़ने का आदेश दे दिया। कुल मिलाकर मैं वापस आ गया। अब दोस्तों एक बात ध्यान रख लेना, इससे अंग्रेजों के मनमुटाव पैदा होगा, किनके खिलाफ, पुर्तगालियों के खिलाफ।
भारत से कोई मतलब नहीं है। अब अंग्रेजों को जो मतलब है वो किससे है? पुर्तगालियों से मतलब है। यानी अब तो ईंट का जवाब किससे देना है? पत्थर से देना है। आप जानते हो ना, इज्जत बड़ी चीज होती है दोस्तों। कह सकते हैं अब अंग्रेजों को इनसे मतलब है, पुर्तगालियों से मतलब है। तो देखो दोस्तों आगे क्या होता है, अंग्रेजों ने कह सकते हैं दोस्तों बदला लेने की कोशिश की। समझ में नहीं आए तो एक बार और देख लेना दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। अगर एक कहानी आपके दिमाग में बैठ गई तो वादा करता हूं जिंदगी में आपकी कह सकते हैं ये कहानी दिमाग से नहीं निकलेगी। विशेष ध्यान रखना, पूरा ही पॉलिटिकल कहानियों में पढ़ाऊंगा, डोंट वेरी, नो टेंशन। अब देखो दोस्तों आगे की अगर बात की जाए तो देखो आगे क्या होता है, आगे क्या होता है दोस्तों। तो देखो यहां एक कह सकते हैं व्यक्ति था जिसका नाम था कैप्टन बेस्ट। यहाँ एक व्यक्ति था ब्रिटेन की अगर बात की जाए तो यहाँ का एक व्यक्ति था कैप्टन बेस्ट। कैप्टन बेस्ट के नेतृत्व में, यानी कह सकते हैं जैसे ही हॉकिंस आकर पूरी घटना बताता है तो मेरे दोस्तों वहां कैप्टन बेस्ट के नेतृत्व में नौसेना भेजी गई। बोलो कौन सी सेना भेजी गई? नौसेना। मेरे दोस्तों एक चीज ध्यान रख लेना, नौसेना का मतलब ये नहीं है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 आदमी या नौ सैनिक, ऐसा नहीं है। नौसेना जल की सेना होती है, जल की सेना को क्या बोला जाता है? नौसेना बोला जाता है। अब देखो जैसे मेरे दोस्तों ये नौसेना आती है तो विशेष ध्यान रखना ये किसके खिलाफ आई थी? पुर्तगालियों के खिलाफ। बोलो किसके खिलाफ आई थी? पुर्तगालियों के खिलाफ आती है। और मित्रों एक चीज का ध्यान रख लेना, नौसेना तथा पुर्तगालियों के मध्य 1611-12 ईस्वी में, पुर्तगालियों तथा नौसेना के मध्य 1611-12 ईस्वी में मेरे दोस्तों एक युद्ध हुआ था। और युद्ध की अगर बात की जाए बीचों बीच समुद्र में हुआ था, जल के अंदर ही हुआ था। इसलिए मेरे दोस्तों इस युद्ध को कहा जाता है समुद्री युद्ध। विशेष ध्यान रखना, आपसे अच्छा प्रश्न पूछा जा सकता है कि समुद्री युद्ध कब हुआ था? 1611-12 में हुआ था। समुद्री युद्ध किन किन के मध्य हुआ? नौसेना तथा पुर्तगालियों के मध्य हुआ। इस युद्ध में मेरे दोस्तों नौसेना विजय रही, अर्थात पुर्तगाली पराजित हो गए। अब बात तो आपको पता ये हो गई, यहां पर तो जो जीतेगा वही सिकंदर, यानी कह सकते हैं जो यहां जीतेगा लड़ाई में वही भारत में व्यापार करेगा। एक साइकोलॉजी बन गई थी, कुल मिलाकर कह सकते हैं जो जीतेगा वही रहेगा, बाकी तो बाहर। अब देखो दोस्तों पुर्तगाली जैसे पराजित होते हैं, अंग्रेज जीत जाते हैं, अर्थात नौसेना जीत जाती है, तो पुर्तगालियों ने भारत देश को छोड़ दिया, यानी पुर्तगाली स्वदेश चले गए। तो एक बार पुनः अपना देश भारत अर्थात इंडिया स्वतंत्र हो गया था, फ्री हो गया था। कुल मिलाकर मैं कह सकता हूं पुर्तगाली भी गए, अंग्रेज आ ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हॉकिंस की बेइज्जती किसने कर दी? जहांगीर ने कर दी। तो मेरे मित्रों कुल मिलाकर अंग्रेजों से भी फ्री हो गया अपन और पुर्तगालियों से भी फ्री हो गया अपन। कुल मिलाकर कुछ समय के लिए आई एम फ्री, नो टेंशन, किसी का कोई दबाव नहीं है, अपने देश में कोई घुसपैठी नहीं आएंगे, कोई कुत्ते नहीं है। अब देखो आगे जाकर मेरे दोस्तों कहानी में एक नया मोड़ आता है। देखो क्या आता है कहानी में, नए मोड़ की अगर बात की जाए तो कहानी में नया मोड़ आता है मेरे दोस्तों 1615 ईस्वी में। बोलो कब आता है? 1615 ईस्वी में। अब देखो 1615 ईस्वी की क्या कहानी है, कौन सा मोड़ आया मेरे दोस्तों, ध्यान रख लेना। 1615 ईस्वी की अगर बात की जाए तो 1615 ईस्वी में भी दोस्तों समकालीन शासक की अगर बात की जाए तो देख लो यहाँ पर, डोंट वेरी, समकालीन शासक कौन था? जहांगीर ही था। मेरे दोस्तों कह सकते हैं 1615 ईस्वी में एक व्यक्ति आया जिसका नाम था सर टॉमस रो। 1615 ईस्वी में जो व्यक्ति आया था उसका नाम था सर टॉमस रो। लेकिन मेरे दोस्तों सर टॉमस रो ने वादा किया था, और वादा क्या किया था? बिना बुलाए भारत में नहीं जाऊंगा, और व्यापार भी कौन से देश में करूंगा? भारत देश में करूंगा। थोड़ा सा लिख देता हूं मैं, बिना बुलाए नहीं जाऊंगा, बिना बुलाए नहीं जाऊंगा, और व्यापार भी कौन से देश में करूंगा? भारत देश में। गुरुजी बुलारिया भी कौन और व्यापार भी भारत में, ऐसा क्या करेगा भाई? कह सकते हैं दोस्तों। तो देखिए ये मेरे दोस्तों सर टॉमस रो जो है ये चाणक्यवादी व्यक्ति है, कूटनीति व्यक्ति है। कुल मिलाकर साम दाम दंड भेद अपनाएगा। कुल मिलाकर कह सकते हैं कैसे भी करके भारत में आने की कोशिश
करेगा। अब देखो यहाँ अगर बात की जाए 1615 ईस्वी में मेरे दोस्तों ये कुल मिलाकर अपने कह सकते हैं महाद्वीप से, यूरोप महाद्वीप से जैसे ही चलता है तो देखो अपने भारत देश की तरफ आता है। भारत देश की तरफ की अगर बात की जाए जैसे ही आता है दोस्तों भारत देश में अंदर पैर नहीं रखता क्योंकि बिना बुलाए नहीं जाएगा और ये बीच समुद्र में ही कह सकते हैं रुक जाता है। अब देखो दोस्तों अब कूटनीति अपनाएगा यहाँ रहकर। मेरे दोस्तों बताते इतिहासकारों के अनुसार कि जैसे कह सकते हैं समकालीन शासक कौन था, जहांगीर। और मेरे दोस्तों उस समय जहांगीर के जो सरदार थे, जहांगीर के जो सरदार थे उन सरदारों से मेरे दोस्तों सर टॉमस रो ने कह सकते हैं पत्थर व्यवहार किया। बोलो कौन सा व्यवहार किया? पत्थर व्यवहार किया। कुल मिलाकर मैं कह सकता हूं इस सर टॉमस रो ने पत्र व्यवहार के माध्यम से जहांगीर के सरदारों को बुला लिया और कुल मिलाकर सर टॉमस रो तथा सरदारों की मुलाकात होती है। अब देखो दोस्तों अब क्या होता है, ये सर टॉमस रो का क्या विचार था, इसके दिमाग में एक चीज हमेशा चलती रहती थी कि प्रत्येक व्यक्ति की कोई न कोई कमी अवश्य है। जैसे मित्रों आपकी भी कोई न कोई कमी है, अपन सबकी कोई न कोई कमी है। अपन नौकरी क्यों नहीं लग रही, कोई न कोई कमी है। या तो खेलते जाता है या घूमते ज्यादा है या कह सकते गर्लफ्रेंडे बनाते या मेड़ों में घूमते, कोई न कोई कमी है, इस वजह से अपन नौकरी नहीं लगे। तो हर कोई व्यक्ति की कोई न कोई कमी अवश्य रहती है। ये विचार अपना नहीं किसका था, सर टॉमस रो का। तो सर टॉमस रो ने सोचा कि जहांगीर की भी पक्की कोई न कोई क्या हो सकती है, कमी हो सकती है। और ये कमी जानने के लिए ही मेरे दोस्तों सर टॉमस रो ने जहांगीर के सरदारों से क्या की थी, मुलाकात की थी। अब देखो मेरे दोस्तों यहाँ पर सरदार तथा सर टॉमस रो की मुलाकात होती है। कह सकते हैं दोस्तों बस कह सकते हैं यहाँ दोनों की मुलाकात होती है। और देखो सर टॉमस रो ने सरदारों को रिश्वत दे दी। कह सकते हैं सर टॉमस रो ने सरदारों को रिश्वत दे दी। बोले जितना भी चांदी सोना धन दौलत जो भी लूटना है लेना है आप ले लीजिए, लेकिन जहांगीर की क्या बता दीजिए, कमी बता दीजिए। मेरे दोस्तों सरदार रिश्वत के लालच या लोभ में आ गए और कह सकते हैं आखिरकार सरदार सर टॉमस रो को देखो कमी बताते हैं। किसकी? जहांगीर की। घर का भेदी लंका ढाए। मेरे दोस्तों देख लो प्राचीन काल से ये रीति चल रही है और यहाँ पर भी ये रीति है। अगर इस समय जहांगीर के सरदार इसको कमी ना बताते तो हो सकता अपना इंडिया गुलाम नहीं होता। तो देखो दोस्तों ये सरदार जो है कह सकते हैं जहांगीर की एक कमी नहीं कितनी कमी बताते हैं, 2 कमी। एक नंबर पर बताते हैं कि महाराज जहांगीर जो है शराब पीता है। क्या पीता है? शराब पीता है। दूसरे नंबर की अगर बात की जाए तो दूसरे नंबर की कमी बताते हैं कि जो कह सकते हैं जहांगीर है ये नूर जहां की बात मानता है। जो भी बात मानता है किसकी मानता है? नूर जहां की मानता है। अब देखो दोस्तों नूर जहां एक महिला थी और महिला की जैसे ही बात आती है मित्रों और बड़ा ही खुश होता है सर टॉमस रो, क्योंकि महिलाओं को पटाना अच्छी तरह किसको आता था? सर टॉमस रो को। पटाने का मतलब जानते हो, इफेक्ट डालना, प्रभावित करना। जैसे कह सकते हैं दोस्तों आप भी गांव में कभी कभी भाभी जी से मीठी मीठी बात करके पटा लेते हो तो भाभी जी पीछे से बोलती है कि मुकेश जी कितना बढ़िया आदमी है। कुल मिलाकर होता है, यानी आप प्रभाव डाल देते हो, इफेक्ट डाल देते हो। मेरे दोस्तों